بسم الله الرحمن الرحيم. بعد عزيز طلاب آج ہمارا نصف نمبر 164 ہے 164. بسم الله الرحمن الرحيم وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمتفقة أهوى فغشاها ما غشى فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا. عزیز طلبہ پہلے ان آیات مبارکہ کا ترجمہ دیکھ لیجئے. وَأَنَّهُ اور یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اہل کا برباد کیا عادن الاولی عاد اولا کو اور وثمود اور ثمود کو یعنی عاد ثانیہ کو فما ابقا بس نہیں باقی چھوڑا کسی کو وقوم نوح اور نوح علیہ السلام کی قوم کو من قبل ان سے پہلے انہم بے شک وہ کانو ہم تھے وہ اظلم بڑے ظالم واطغى اور بڑے سرکش والمؤتفقتا اور پلٹ گئی ہوئی بستی کو اہوا گرایا اس نے فغشہ بس چائی ہوئی اس پر ما غشہ جو چیز چائی فبئی آلائی ربک تتمارا بس کون سی نعمتوں میں اپنے رب کی جگڑے گا تو یا شک کرے گا تو. هذا نذير یہ ڈر سنانے والے ہیں من النذر الاولى ڈر سنانے والوں میں سے اگلے ازفت الازفہ قریب آ لگی آزفہ قریب آنے والی ليس لها نہیں ہے اس کے لیے من دون اللہ تعالیٰ کے سوا کاشفت کوئی کھولنے والا افمن هذا الحديث کیا بس اس بات سے تعجبون تعجب کرتے ہو تم وتضحكون اور ہنستے ہو تم ولا تبكون اور نہیں روتے ہو تم وانتم اور اس حال میں کہ تم سامدون تکبر کرنے والے ہو فسجدو بس سیدھا کرو للہ اللہ کے وعبدو اور عبادت کرو اسی کا. دیکھیے المؤتفقہ مؤتفقہ اس میں فاعل کے صیغہ اتفقت الارض یعنی زمین کا پلٹ جانا. تتمارا تتمارا یہ مضارع واحد مذکر حاضر کا صیغہ باب التفاعل سے یعنی تتمار القوم یعنی باہم جھگڑنا بحث مباحثہ کرنا مقابلہ وغیرہ کرنا اور اسی طرح اس کا معنی شک وغیرہ کرنا بھی آتا ہے. الاولا اولا یعنی یہ فاصلے کی رعایت میں مؤنث لائی ہے چونکہ گوتا تو اس وجہ سے فاصلے کی وجہ سے اس یہاں پر اولا کو مؤنث ذکر کیا گیا ہے. سامدون اس میں فاعل کے صیغے یعنی باپ نصر ینصر سامد یسمود سامد یعنی بلند ہونا اور یہاں پر جو نا معنی ہے تکبر کرنا یعنی تم تکبر کرتے ہو. اب اس کی وضاحت کو دیکھ لیجئے. وانه اهلك عادا الاولى اور یہ کہ اس نے قوم عاد کو ہلاک کیا یہ ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم ہے یعنی عاد اخرى قوم ثمود کا لقب ہے وثمود فما ابقى اور ثمود کو بھی ان میں سے کسی کو باقی نہیں چھوڑا یعنی سب کو اللہ رب العزت نے ہلاک کیا. تو ثمود کا عطف جو ہے نا وہ عاد پر ہے یہ فما ابقى کی وجہ سے کیا ہے منصوب نہیں ہے کیونکہ فا کا ما بعد ما قبل پر عامل نہیں بن سکتا تو تم اس پر یعنی تم اس طرح نہیں کہہ سکتے یعنی زیدن فضربتو اس طرح نفی کے ما بعد کا حال کہ وہ بھی ما قبل میں عمل نہیں کرتا تو معنی یہ ہے کہ اہلک یعنی اہلک ثمود فما ابقاهم اس نے ثمود کو ہلاک کیا بس ان کو باقی نہ چھوڑا. وقوم نوح من قبل ان سے پہلے قوم نوح کو یعنی قوم نوح کو عاد اور ثمود سے پہلے ہلاک کیا انہم کانو ہم اظلم و اتغا بے شک وہ سب سے زیادہ ظالم اور شریر تھے. عاد اور ثمود سے بڑھ کر کیونکہ وہ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو اتنا مارتے یہاں تک کہ ان میں حرکت نہ رہتی اور ان سے دوسروں کو نفرت دلاتے تھے یہاں تک کہ یعنی ان کو اپنے بچوں کو ان کی بات سننے سے ڈراتے تھے کہ
यानी इसकी बात मत सुनो, इसके करीब मत बैठो, और इसके सामने इसकी बातों पर और ध्यान और गौर और फिक्र इसमें ना करो। वलमुतफिका और उल्टी हुई बस्तियां, वो बस्तियां जिनको इनके रहने वालों समेत यानी समेत पलट दिया, वो कौम लूत अलैहि सलाम है। यानी अरब कहते हैं अफका यानी अफका फन तकहा, यानी उसको उल्टा तो वो उलट गया। तो अहवा यानी पैंक मारा उनको आसमान की तरफ बुलंद किया, जिब्राइल अलैहि सलाम ने अपने पर के किनारे पर जमीन से समेत उठाया, फिर जमीन पर दे मारा। तो अलमुतफिका ये अहवा का मफ़ऊल होने की वजह से मंसूब है, क्योंकि यहाँ पर अहवा है, तो ये अहवा के ये जो अहवा है इससे जो पहले अहवा आ रहा है, तो इस वजह से ये जो है ना अलमुतफिका उसकी वजह से क्या है मंसूब है। फ़गश्या फिर इन बस्तियों को घेर लिया, यानी मा गश्या जिस चीज़ ने घेर लिया, मा का इबहाम इस अजाब की खौफनाकी और बड़ाई को जाहिर कर रहा है जो इन पर जो ना बरसाया गया इनको, यानी इन पर तहबते पत्थर बरसाए। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं कि किस नियामत में शक, किस यानी किसी नियामत में शक है, फबी अय आला रब्बिका ततमारा, बस तुम अपने रब की कौन सी नियामत में शक करता है ए मुखातब, ततमारा यानी शक करना, क्या इन नियामतों के साथ जिनसे तुम्हें इनामत का वाली बनाया, या ये वो नियामतें जो नाराजगी की तरफ से तेरे लिए किफायत करती है, यानी कौन सी नियामतों के सबब से जो तेरे रब की रबूबियत वहदानियत पर दलालत करने वाली है, इनमें से किस में तू शक करता है। हादा नदीरुन, ये एक डराने वाला है, ये मिन जुमला इन पहले आई हुई तनबीहात के यानी एक तनबीह है। नज़ीर से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद है, मिन नज़ुरुल ऊला पहले डराने वालों में से, ऊला यानी जमात का लिहाज करके कहा, यहादल कुरआन ये कुरान पहले नज़ीरों में से एक नज़ीर, यानी इंजार को यानी इंजार कोई नया नहीं बल्कि पहले इंजारात की जिन्स है, वो इंजारात जिनसे तुमसे पहले लोगों को डराया गया। अज़िफ़तिल आज़िफ़ा, वो जल्दी आने वाले करीब आ पहुंची जिसके कुर्ब से सिफत यानी की गई, जैसा कि इस इरशादी तारीख अक़तरबतिस सा शक्कल क़मर वगैरह, लैसा लहा मिन दूनिल्लाहि काशिफ़, अल्लाह ताला के सिवा इसका कोई हटाने वाला नहीं, यानी इसको कोई नफ्स दूर नहीं कर सकता, वो वाज़ह है कि कब कायम होगी, या इसको कोई नफ्स दूर नहीं कर सकता यानी दूर करने पर कादिर हो, जबकि अल्लाह ताला इसको बर्पा कर देंगे और उसको कोई टाल नहीं सकता, ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज्जत की कुदरत में है। अब अमिन हादल हदीस ताजबुन, क्या तुम इस कलाम खुदावंदी से ताजुब करते हो, अल हदीस से मुराद जो है ना वो कुरान मजीद है, तुम इनकार करते हो ताजुब करते हो, वतहकून वला तबकून, और तुम जो है ना तुम हंसते हो और रोते नहीं, यानी तुम मजाक के तौर पर हंसते हो और डरा यानी डरते हुए रोते नहीं, वह अन तुम सामिदून और तुम तकबर करते हो यानी इससे गाफिल हो, और तुम खेल कूद करने वाले हो, यानी कुफार जब कुरान सुनते यानी गना से इसका मुकाबला करते ताकि लोगों को इसके सुनने से मशगूल करे, और गना वगैरह शुरू कर दे ताकि लोग जो है ना इसके कुरान की तरफ ध्यान ना दें, और कुरान से लोगों को मशगूल करते अपने गना की तरफ। फसजुदू लिल्लाहि वअबुदू, बस तुम अल्लाह ही के लिए सिदा करो और इसी ही की इबादत करो, और इसके सिवा गैरुल्लाह की इबादत मत करो। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यानी इस सूरत में जो सूरत हमने पढ़ी यानी सूरत नजम, तो इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तीन चीज़ें बयान की यानी रिसालत और तौहीद और आखिरत, और आखिर में तीनों के ताल्लुक से नसीहत फरमाते हैं। अब यहाँ इन आयतों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तीन चीज़ों को जिक्र किया, यानी रिसालत तौहीद यानी रिसालत तौहीद और आखिरत। अब रिसालत के ताल्लुक से फरमाया कि जिस तरह माजी में बुरी अमाल के यानी भयानक नतज से डराने वाले आते रहे, ये पैगम्बर भी मुजरिमों को बुरे अंजाम से डराने आए हैं, इनकी बात कबूल करो और इसमें तुम्हारा यानी तुम्हारा नफा है, यानी इससे इस बात की तरफ इशारा किया है कि जितने पहले अम्बिया अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ लाए तो उन्होंने अपने कौम को डराया, तो ये पैगम्बर अलैहिस्सलाम भी तशरीफ लाए, ये तुम्हें भी डराते हैं, जिस तरह के उन्होंने पैगम्बरों की बात नहीं मानी तो उनके ऊपर आजाब आया, अगर तुमने भी नबी वक्त नबी की बात नहीं मानी तो तुम पर भी आजाब आ सकते हैं। दूसरी चीज़ वो आखिरत है, यानी आखिरत के ताल्लुक से फरमाएं कि क़यामत करीब आ लगी है, यानी जब इसका वक्त आ जाएगा तो कोई ताकत उसको रोक नहीं सकेगी, बस खूब यानी ख्वाब गफलत से बेदार हो जाओ और इस दिन की तैयारी में लग जाओ। तीसरे जो है ना जो बात जिक्र की है वो आखिरत की तरफ तवज्जो दिलाई कि आखिरत की फिक्र करो, या आप बार बार पैगंबर से आखिरत के बारे में पूछते हैं कि आखिरत कब आएगी कब आएगी, तो वो इसका एक वक्त मुकर्रर है वो आ जाएगी, लेकिन तुम जो ना ख्वाब गफलत में मत सो और पैगंबर की बात मानो और वो दिन आने वाली उसके लिए तैयारी पकड़ो।
जो तीसरी बात है वो क्या है, वो दलील रिसालत है, यानी कुरान के तालों से फरमाए, तुम इस कलाम से ताजुब करते हो और इसको सुनकर हंसते हो, रोते नहीं, और इसकी वजह यह है कि तुम्हारे अनानियत तुमको इस पर ईमान लाने से रोक दिए। यहाँ पर देखो, अफमिन हादल हदीस तअजबून, के तुम्हारे सामने देखो कुरान को बयान किया जाता है, तुम कुरान को सुनने के बजाय तुम इसमें जो ना हंसी मजाक करते हो, उसके सामने कना गाते हो, और इसमें तुम्हें तो चाहिए था वो कुरान सुनते ही तुम्हारे आंखों से आंसू बहते, तुम रोते। तो लिहाजा कुरान को सुनते ही तुम अपने अनानियत को छोड़ दो, बस कुरान की बात की तरफ आ जाओ। और चौथी चीज जो है ना वो क्या है, तौहीद के तालों से फरमाया कि इताअत की राय अख्तियार करो, बंदगी का तरीका अपनाओ, यानी और ईमान लाकर आखिरत की तैयारी में लग जाओ। यानी फसजुदू लिल्लाहि वअबुदू के आखिरत के, यानी तौहीद ये है कि तुम सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत करो और इसके सामने झुको, और अपनी वो अनानियत और अपनी चीज़ों को छोड़ो जो तुमने जो बुत बना के रखे हुए हैं, ये तुम्हारे किसी फायदे का कोई काम तुम्हें ये नहीं देगा, बस तुम सिर्फ अल्लाह के रास्ते पर अल्लाह के हुक्म की तरफ आ जाओ और इसकी तरफ मुतवज्जे हो। सूरतुल कमर इंशाल्लाह उसको आगे हम नेक्स्ट दरस में इंशाल्लाह पढ़ेंगे।